तो हेलो गाइस, तो घर में बहुत ठंड लग रहा था, ठीक है। तो मैंने बैठे बैठे सोचा कि कुछ काम करते हैं। तो फिर मैंने एक सिस्टम डिज़ाइन किया, एक एलसीडी लिया, एक टेम्परेचर सेंसर लिया और फिर जोड़ जाड़ के मैं पार्क में आ गया कि चलो मेजर करके देखते हैं कि अपने एरिया का टेम्परेचर कितना है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी रीडिंग आ रहा है, ठीक है। तो आपको अभी क्लोज से देखने मिलेगा कि अपने एरिया का टेम्परेचर क्या है। जो देखिए, ठीक है। तो ये एक बस माइक्रो कंट्रोल ऑर्डिनो लगा है, यहाँ पे टेम्परेचर सेंसर मैंने ऐड किया है, ठीक है। एंड यहाँ पे मैंने एलसीडी डिस्प्ले लगा है, ठीक है। तो आपको मैं अभी डिस्प्ले का रीडिंग दिखाता हूँ क्या आ रहा है, ठीक है। तो आप देखो अभी 18.8 डिग्री सेल्सियस है मेरे एरिया में। ये प्रोजेक्ट का फुल प्रोजेक्ट है, सिंपल सा ये अरेंजमेंट है, ये कैसे कर सकते हैं, जल्दी चैनल पे आने वाला है, ठीक है। तो चैनल से जुड़े रहिए। बाय।